हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब फिटफाट होंगे, खैरियत से होंगे और अपने कामों में अच्छे से बिजी होंगे। मैं हूँ ताहिर मंजूर और आपको वेलकम करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल बर्ड्स किंगडम में। आज के इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है ऑस्ट्रेलियन पैरट्स, जिनको हम बजरी भी बोलते हैं। किस सीज़न में ब्रीड करते हैं, यानी किस सीज़न में वो एग्स देते हैं। तो इसी टॉपिक पर आज बात करेंगे। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो। अगर आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है +91 9622 888864। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो हमारा टॉपिक था ऑस्ट्रेलियन पैरट्स किस सीज़न में ब्रीड करते हैं। अगर देखा जाए तो हम ऑस्ट्रेलियन पैरट्स यानी बजी पैरट्स या बजरी से जो भी या जिस भी नाम से आप इन्हें जानते हैं, इनसे हम सारा साल ब्रीड ले सकते हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं है, मतलब कोई ऐसा हरगिज़ नहीं कि कोई प्रॉपर इनका कोई सीज़न है या मंथ है जिसमें हमें ब्रीड लेनी चाहिए। तो सारा साल हम इनसे ब्रीड ले सकते हैं। तो शर्त ये है कि एनवायरनमेंट अच्छा होना चाहिए। उमूमन सभी जो यूट्यूबर्स हैं उनका कहना है कि सितंबर से लेके मार्च तक ही हम ब्रीड ले सकते हैं, क्योंकि वो बोलते हैं कि अप्रैल में जो अगर ब्रीड लेंगे तो बच्चों और मादी जो होती है दोनों को नुकसान होता है, यानी गर्मी की वजह से। तो बच्चे भी मर सकते हैं, ये उनका कहना है। ठीक है, इसलिए अप्रैल के एंड के बाद यानी मई जून जुलाई अगस्त के मिड में जो है ये 3.5-4 माह वो बोलते हैं कि इनमें जो है ब्रीड नहीं लेनी चाहिए। मतलब किस तरह ब्रीड नहीं लेनी चाहिए, यानी वो बोलते हैं कि मटकी को उतार देना चाहिए। ठीक है, उनका कहना भी ठीक है, क्योंकि अगर मादी जो है पूरा साल ब्रीड करेगी, यानी कोई गैप हम नहीं रखेंगे मादी को, तो वो कमज़ोर हो ही जाएगी और मर जाएगी। तो इसलिए 3-4 मंथ की गैप जो रखना है वो ज़रूरी है, ताकि वो इन महीनों में अच्छे से खाए पिए और दोबारा अपनी सेहत पर आके अच्छी ब्रीड हमें दे सके। यानी जब हम 3-4 महीने की गैप उसको देंगे तो वो अच्छे से खाएगी पिएगी और सेहतमंद रहेगी, तंदुरुस्त रहेगी। तो हम फिर बाकी के जो 7-8 माह हैं उनमें से जो है हम ब्रीड ले सकते हैं। तो ये एक फ़ायदेमंद पॉइंट है। यानी एक तो गर्मी की शिद्दत होती है, तो इसका बहाना बन जाता है कि हम अपनी बजी पैरट से ब्रीड ना लें। लेकिन अगर तुम ऐसी जगह पे रह रहे हो जहाँ मौसम सारा साल जो है नॉर्मल होता है, यानी ज़्यादा गर्मी भी नहीं होती है और ज़्यादा सर्दी भी नहीं होती है, तो आप ब्रीड ले सकते हैं। या अपने पैरट्स को ऐसा एनवायरनमेंट दे, यानी फ़ैन वगैरह एसी वगैरह का इंतज़ाम रखें, तो भी आप अपने बजीज पैरट से ब्रीड ले सकते हैं। मैं अपनी बात कहूँ, मैंने इस साल जो है गर्मियों में भी ब्रीड ली है, मैंने मटकियाँ वगैरह नहीं उतारी है। तो आप मेरे इससे पहले वाली वीडियोस देख सकते हैं। मैंने जो है अगस्त वाली जो है अपनी बजीज प्रोग्रेस जो है अपलोड की रखी है, तो आप उसमें जाके देख सकते हैं। माशाल्लाह से इस साल जो है गर्मियों में भी बहुत अच्छी ब्रीड रही, तो बहुत अच्छा सा जो है प्रोग्रेस यहाँ से निकल आया है मेरे बजीज कॉलोनी से। क्योंकि मैंने जो है इस साल अपने पैरट्स को अच्छा खासा जो है इंतज़ाम करके रखा था, जिससे इनका टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल रहा यहाँ पे। तो माशाल्लाह इस साल अच्छी ब्रीड हुई। तो आज के टॉपिक में बस इतना ही। उम्मीद है आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।